Hi guys, we have a wide ranges of syrup. One of them is a coffee syrup from the brand Madison. This is a pure homeopathic product. Their net quantity is 450 ml, and which is very good if you have a cough and soreness in the throat, hoarseness of voices एंड फॉर बलगम, उन सब कंडीशंस के लिए आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड ये जो सिरप है दे कंटेन अ गुड कंपोजिशन ऑफ होम्योपैथिक मेडिसिन लाइक ब्लाटा, ब्रायोनिया, एपिकॉक एंड जिंजिबर। और अगर हम बात करें डोसेस की तो फॉर एडल्ट्स के लिए जो है 1 से 2 चम्मच जो है आपको 3 to 4 टाइम्स अ डे लेना है, और फॉर चिल्ड्रंस के लिए हाफ द डोज जो ऊपर बताया है। प्राइजेस की बात करें तो ये 300 का है जो 450 ml आपको मिलता है, और इससे छोटी आपको प्राइस डिफरेंट मिलेगी। और अगर आपको कुछ भी क्वायरीज हो तो डीएम कर सकते हैं मुझे।